या इमाम ज़मां, या इमाम ज़मां, या इमाम ज़मां, या इमाम ज़मां. कि व्हाइल डिस्क्राइबिंग द कंपेनियंस ऑफ इमाम महदी, Imam Ali states that there will be nobody old in the companion of Imam Mahdi. Imam Mahdi demands that the youth of the nation to support him. Yes, Imam Mahdi calls the youth of the nation. We have today a speaker with us who is always found to have a book in his hand. He always speaks with a reference. Every youth has heard him and is fascinated about the matter he delivers. The lucid explanation he gives and the excellence of delivery of his speech. And with great honor, I would like to call his name Hujjatul Islam Maulana Wasee Hasan Khan Saab. A personality whose unique style of delivery talks makes it possible to convey the most difficult subjects and concepts in a very lucid way. In his talks and speeches, he holds the unwavering attention of his audience from the beginning to the end. His habit of directly referring to an Arabic book during the talk and TV shows makes a huge credible impact on the audience. Though his fame transcends international boundaries, his humble self still prefers to be called by just his name, Wasee Hasan, a teacher from Madrasa of UP. May I call upon the stage Hujjatul Islam Maulana Wasee Hasan Khan Saab to enlighten us with his lecture, and his topic is Imam Mahdi and Youth. A'udhu billah min ash-shaytan ar-rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah وآله الطيبين الطاهرين. میں جو کچھ انہوں نے فرمایا ہے میں اس کا نہ ذمہ دار ہوں اور نہ میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ یہ کہیے. ہر آدمی قیامت میں اپنی بات کا جواب خود دے گا. پالنے والے تو گواہ ہے. اب رہی بات یہ کہ جو انہوں نے فرمایا, سیدھی بات یہ ہے کہ غیرت آتی ہے, شرم آتی ہے. ذیشان صاحب کو سنا میں نے, بہت اچھی انگریزی نہیں آتی لیکن اندازے سے پکڑ لیتا ہوں. یہ ہمارے اسسٹنٹ پروفیسر صاحب اعجاز, کیا نام تھا ان کا, سمجھے آپ, بہت تحقیقی گفتگو تھی. تو اب ایسی, یا مانا ذوالفقار صاحب محنت کر کے آئے تھے جتنوں کو میں نے سنا, اب بیچ میں نہیں تھے تو وہ نہیں بتا سکتے. تو اتنی معیاری, یہ کاؤنٹ نہیں ہوگا 12 منٹ میں, اتنی معیاری گفتگو کے بعد ایک, دیکھیے جیسے انبیاء نہیں ہوتے تو وہ الگ الگ علاقوں کے لیے اللہ جو ہے رحمت للعالمین, صرف ہمارے پیغمبر ہیں, ہے نا, بقیہ انبیاء جو ہے وہ علاقائی ہوتے تھے. تو یہی حال ذاکروں اور خطیبوں اور مولویوں کا ہے. اللہ سب کی خلقت الگ الگ حساب سے کرتا ہے. تو میں جو فیل کرتا ہوں اپنے بارے میں کہ اللہ نے میرے وجود کو خلق کیا ہے دیہات کے لیے, گاؤں کے لیے, چھوٹی موٹی جگہوں کے لیے. ابھی آپ لوگوں کا بڑپن ہے کہ ہم لوگوں کو بلا لیتے ہیں, اور موضوع ایسا ہے کہ اس میں اگر ہم کچھ کہنا چاہیں کہ امام اور جوان, تو ظاہر سی بات ہے کہ یہی کہنا پڑے گا کہ امام کیسا جوان چاہتے ہیں. مجبوری ہماری ہے. جو موضوع آپ نے دیا ہے امام اور جوان, تو اس میں یہی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اسی پر بات کریں کہ امام اور جوان. جیسے ہی ہم یہ کہنا چاہیں گے فوراً ہمارا نفس کہے گا تم 57 سال کے ہو گئے ہو, کیا بنے ہو. سیدھی بات ہے. لیکن میں خود اپنے امام سے شرمندگی کے ساتھ کہ مولا جیسا ہونا چاہیے نہیں ہوں. اور بہت سے نوجوان ہمارے ایسے ہیں کہ واقعاً ہم جیسے امامے والے لوگ ان کے قدموں کی خاک بھی شاید نہ ہو. اگر آپ پڑھیے
पुराने नौजवानों को पढ़िए, आज के कुछ जवान ऐसे हैं जिनको देखिए अपना काम छोड़ के, अपना बिजनेस छोड़ करके, अपना सब कुछ छोड़ के लगे हैं इमाम की खिदमत में। और इसमें कोई शक नहीं है कि आदमी जिसके साथ होता है उसके अंदर वैसे एक मिनिस्टर के साथ, दुनियावी एतबार से देखिए, एक मिनिस्टर के साथ गंदे कपड़े वाला नहीं चल पाएगा। सीधी बात है, एक प्राइम मिनिस्टर के साथ हल्का फुल्का आदमी नहीं चल पाएगा। तो इमाम वक्त के साथ, जबकि रिवायत क्या कहती है, अजीब है रिवायत, रिवायत कहती है कि इमाम के जो असहाब होंगे, जुहूर के बाद की बात, हजरत के जो असहाब होंगे उसमें सब का लफ्ज अगर न कहें, इसलिए कि आगे का फिक्रा है, अक्सरियत या यूं कह लीजिए शायद, ये रिवायत का जुमला नहीं है, रिवायत से जो मेरी समझ में आया है, शायद मकसद रिवायत का यह है कि असहाबे इमाम में अज्जलल्लाह ताला फरजहु शरीफ 99% यूथ होंगे। ये रिवायत मौजूद है और उसके बाद वजाहत है, ऐसा नहीं कि बूढ़े नहीं होंगे, लेकिन जो रिवायत, आई एम सॉरी सर, मगर रिवायत जो कहती है वो ये कि बूढ़ों की तादाद इमाम के असहाब में आंख में सुरमे के मानिंद होगी। अब इससे अंदाजा कर लीजिए कि हजरत के साथ जो लोग होंगे उसमें जवानों की तादाद कितनी होगी। और चूंकि 57 का हो चुका हूं तो मेरा शुमार क्यों प्रोफेसर साहब, जवानों में हो सकता है, चलिए तो मे बी, हालांकि उसमें उन्होंने ब्रेकेट में लिखा था 35 से 50 जो है वो, तो शायद 50 आखिरी हो, लेकिन इमाम के साथ वो होंगे। और कैसे लोग होंगे, मैं आपको, मैंने कहा ना मैं देहाती आदमी, मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ। कहते हैं किस अला हाजा बाब फाला व तफाला, इसी से आप अंदाजा कर लीजिए कि इमाम के साथ जो लोग होंगे यूथ, ये तय हो गया कि यूथ होंगे, तो अब उन यूथ्स को कैसा होना चाहिए। इमाम ही के साथियों में से जो तशरीफ ले आएंगे हजरत ईसा सलामुल्लाह अलैह अपने हवारियों के साथ जा रहे हैं, बस जल्दी जल्दी अपने हवारियों के साथ जा रहे हैं, रास्ते में कहीं कुछ खजाना मिल गया। तो अब जाहिर बात है कि माल ऐसा है ना कि सारा दीन, सारा ईमान, सारा तकवा सब फेल हो जाता है। इसीलिए रिवायत कहती है किसी के कसरत नमाज और कसरत रोजा पे मत जाओ, ये देखो अमानतदार कितना है, सच्चा कितना है। ये चीजें हमारे यहाँ रिवायत, हमारे मौजू से हटके हैं, मगर मजबूरी, एक आदमी की जो हैबिट हो जाती है ना वो खामखा घूम जाता है उधर। तो साहबियों हवारियों ने कहा कि प्लीज थोड़ा सा रुकिए आप, हम ये खजाना, तो जनाब ईसा ने सलामुल्लाह अलैह समझाना शुरू किया, छोड़ो मामूली चीजें, दुनियावी चीजें, लेकिन अब बहरहाल माल है, खजाना है। तो जब ज्यादा इसरार हुआ तो हजरत ईसा ने कहा तो एक काम करो, तुम लोग अपना खजाना निकालो, मैं जा रहा हूं अपना खजाना लेने। चले गए, एक बयाबान है, सहरा है, जंगल है, क्या है नहीं मालूम, बहरहाल एक कुटिया, कुटिया समझते हैं ना, छोटा सा मकान किसी का है, वहां पहुंच गए। ज़ईफ़ा थी बुढ़िया, अकेली, अम्मा मेहमान चाहिए, मेहमान हबीब खुदा है, खैर वहां क़याम फरमा लिया। उसका बेटा था, आप किताबों में देखेंगे जवान खारकन का किस्सा मशहूर है, उसका बेटा है, उसका काम यह है कि वो लकड़ियां जंगल से काट के लाता है, मार्केट में बेचता है, जो भी 10-20 मिलते हैं माँ बेटे गुजर बसर कर रहे हैं। इतने में बेटा आ गया तो माँ ने कहा कि कोई बुजुर्ग आए हैं, चेहरे से बड़े अल्लाह वाले लगते हैं, तुम जरा उनके पास बैठो तो मैं उनके लिए कुछ तैयार कर दूं। अच्छा किसी को सर, जैसे आप देख रहे हैं ना मुझको, मैं इधर उधर देख, किसी को आप मुस्तकिल देखते रहिए तो आप पूछेंगे नहीं क्या बात है मौलाना, मेरे अंदर क्या वो है। अब देखिए किताब में वीडियो नहीं बना है, आदमी वाकयात पढ़ने के बाद खुद एक वीडियो बनाता है अपने जहन में,
जो टीचर्स हैं वो इस बात को बेहतर समझ सकते हैं। तो अब जो रिवायत के जुमले, उससे ऐसा लगता है कि हजरत ईसा ने उसको देखना शुरू किया। अब वो टेंशन में आ गया है, कहना क्या बात है सर, खैरियत तो? कब तुम्हारे दिल में कोई बात है जो तुम कह नहीं पा रहे हो, बोलो मैं तुम्हारा काम कर दूंगा। नहीं कहा ना, है तुम्हारे अंदर कुछ? नहीं है। वहां से उठा, माँ के पास है, अम्मा ये जो मेहमान आए तो पीछे पड़ गए, तो तुम्हारे दिल में कुछ है, बोलो मैं तुम्हारा काम कर दूंगा। इसी को कहते हैं ना ओल्ड इज गोल्ड, या रिवायत कहती है अश्शेख फी अहले का नबी फी उम्मते, घर में बूढ़ा जस्ट लाइक उम्मत में नबी। तो इसीलिए किसका, हाफिज का शेर है ना कि नसीहत, मैं इस लाइन का आदमी नहीं हूं, याद आ गया एक शायर को देख के, नसीहत गूश कुन जानन के अज जान दूस्तर दारन, जवानाने सआदतमंद पंदे पीरे दानारा। तो सआदतमंद जो होते हैं वो बूढ़ों की नसीहतों को एक्सेप्ट करते हैं। तो उसने कहा अब्बा ये तो पीछे पड़ गए। माँ ने बड़ी बढ़िया बात कही, कहा बेटा बयान करने में क्या जाता है, अगर कर दिया और क्या चाहिए तुमको, नहीं किए कर पाए, बंबई की जबान में कहिए फेंक रहे हैं अलयाज़ बिल्ला, तो तुम्हारा नुकसान क्या, जैसे अब वैसे तब। समझ में आ गया आया, हाँ बोलो। कल्ला साहब बोलो क्या, मैं लकड़ियों का काम है मेरा, लेके आ रहा था, इतने में आवाज लगी, हट जाओ साइड हो जाओ, बा अदब बा मुलाहिजा। तो मालूम हुआ कि बादशाह की लड़की की सवारी गुजर रही है, तो मैं एक साइड हो गया, अपना रोड पे खड़ा हो गया। इत्तेफाक से उसकी जो महमिल गुजरी तो उसने पर्दा हटाया जायजा लेने के लिए, तो मेरी निगाह उस पर पड़ गई। ये जो डिजिटल कैमरा यहाँ बनाया है ना, वो क्लिक हो गया। तो ये कंप्यूटर के लोग जानते हैं, अक्सर होता है कि फाइल आप लाख डिलीट करना चाहिए, नहीं होती। वही हाल हो गया साहब, वो जो हार्ट में गई, तो मैं तब से साहब वो तस्वीर उसकी डिलीट करना चाहता हूँ, डिलीट। जनाब ईसा ने कहा शादी करना चाहते हो? उन्होंने कहा साहब कहाँ, हम वो, हम लोगों के देहातों में एक मसल बोली जाती है कि कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, हम कहाँ कहाँ बादशाह का, उससे तुमसे मतलब नहीं है, तुम चाहते हो हम करा देंगे। तो अब जैसे भी कहा बेचारे ने, हम होते तो ऐसे ही मुस्कुरा के गर्दन झुका लेते हो, क्या कर लेते जो का, ठीक कोई बात नहीं। खाना वाना खाया सो गए, सुबह उठे, उसने बेचारे ने अपना वो उठाया सामान के चले लकड़ियां, कहाँ जा रहे हो? कहा साहब काम पे जा रहा हूँ। तो हजरत ने पूछा कि और रात वाली? कहले क्या सीरियस है आप? बिल्कुल सीरियस है। क्या करना होगा? का कुछ नहीं, कुछ चेंजिंग नहीं करोगे इसी लिबास के साथ, मजदूरी वाले बादशाह के यहाँ चले जाओ, सिपाही रोकेंगे, तुम कहना हम मिलना चाहते हैं, इजाजत मिल जाएगी, बिना तकल्लुफ जाके बादशाह से कह देना आपकी बेटी से शादी करना चाहते, वो जो जवाब दे बाहर मैं रहूंगा सुस्त्री इमामबाड़े के, आके मुझसे बयान करना था। ये चला गया जैसा जनाब ईसा ने कहा वैसे हुआ, पहले तो रोका सिपाहियों ने, फिर किसी ने कहा यार कुछ हल्का लगता है जाने दो, थोड़ा जो है साहब का भी मूड फ्रेश हो जाएगा। ये पहुंचा बादशाह ने, क्या है? कसा आपकी बेटी से शादी करना चाहते हैं। देखिए इनकार कीजिए आप, काम मत कीजिए, लेकिन एक तरीका ये भी इनकार का है कि ऐसा इनकार कीजिए कि सामने वाले को फील ना होने पाए। तो बादशाह ने सोचा यार कहाँ हम करेंगे, ऐसा कर कह दो कि कर ही नहीं पाएगा। कहा तो जानते हो कहाँ रिश्ता लेके आए हो? जी ये जवाहरात बता दिए, लाना कर ले आऊंगा साहब। बाहर आए, हजरत ईसा मौजूद थे, क्या कहा? कहा वो ये कह रहा है, कहा जाके कहीं से तश्त ले आओ लगन। आ गई, उसमें कंकड़ पत्थर भर दिए, ईसा ने दुआ की, वो जवाहरात में तब्दील हो गए, कपड़ा रखा कर ले जाओ। अब ले गए बादशाह, कभी इसको देखता है कभी ये माल, समझ गया कहीं खजाना मिला दफीना मिला। कहा एक में काम नहीं चलेगा, कबीर का और ले आओ। वो कहा साहब वो उसकी प्रॉब्लम नहीं है, लगन मांगे की है, प्लीज वो पलटा दीजिए जाए। वो लगन लेके आया, हजरत ईसा ने कहा कि क्या है? कहा साहब वो कह रहे हैं और कहा भर लो, उस बार तो दुआ की अब भर लो। वो अपना कंकड़ पत्थर भरता है, एक दो नहीं मालूम बहरा। बादशाह को यकीन हो गया कि ये मामला यही है, सच सच बताओ नहीं गर्दन उड़ा देंगे, कहां से खजाने ला रहे हो? और डर के पूरे किस्सा उसने। अब बादशाह ने सोचा इसका मतलब ये कोई अल्लाह वाला है,
कि जिसके उस दुआ से जवाहरात बन रहे हैं कंकड़ पत्थर, ठीक हम शादी कर देंगे। जब ऐसा आदमी चाह रहा है यानी खुदा चाह रहा है, हम कर देंगे। शर्त यह है कि तुम्हारा मेहमान मेरा निकाह पड़ेगा। उन्होंने कहा ठीक है साहब। बहुत तेजी से वक्त गुजर गया, जल्दी से खुलासा अक्द हो गया। जनाब ईसा चले गए। ये अब तो ये दामादुल मिल्लत हो गए ना, बादशाह के दामाद हैं। तो अब ये दामादुल मिल्लत जो है हिजले उरूसी में पहुंच गए। आधी रात को दामाद साहब का दरवाज़ा खटखटाया गया। क्या हुआ? बादशाह सलामत की तबीयत ख़राब है। ये तबीब वो हकीम सुबह होते होते बादशाह मर गया, दफन हुआ। रस्म ये थी कि वही कब्र के पास नया बादशाह तय होता था, कोई बेटा नहीं था। लोगों ने कहा कि साहब चूंकि कोई बेटा नहीं है, दामाद जस्ट लाइक बेटा, तो ये परसों वाला जो है इसी को बना दिया जाए। परसों लकड़हारा था, कल बादशाह का दामाद हुआ, आज क्या हो गया? बादशाह। इधर निकाह के बाद से जनाब ईसा नजर नहीं आ रहे हैं। जब ये बादशाह के तख्त पर बैठे तो हजरत ईसा आ गए। हो गया काम बादशाह सलामत, इजाजत है मैं जाऊं? देखिए जब पोस्ट मिलती है ना, लहजा बदलता है, ये फितरत है। मैं कोई किसी पर कमेंट या इशारा नहीं करना चाहता हूँ, समझ गया? हम ही को आप किसी बढ़िया जगह बिठा दीजिए ना, हमारा अंदाज बदल जाएगा। जाऊं बादशाह सलामत, मेरे सवाल का जवाब दीजिए, उससे पहले नहीं जा सकते आप। बोलिए का आपकी वजह से मैं आज यहां हूं। जो आदमी कंकड़ पत्थर को जवाहर में तब्दील कर सकता है, जो आदमी लकड़हारे को बादशाह बना सकता है, वो आदमी फकीरों की जिंदगी क्यों गुजार रहा है? ये जवाब दे दिए जाइए आप। जनाब ईसा ने कहा कि तुम बताओ, तुम कल क्या थे? कल लकड़हारा। आज क्या हो? बादशाह। तुम्हारे खुसरे मुअज्जम कल कहां थे? का यहां। आज कहां है? का कब्र के कोने में। तुम कहां जाओगे कल? का वहीं। का समझ में आया कुछ? का ना। का दुनिया हर जाई है, दुनिया बेवफा है, आज इसके साथ है, कल इसके साथ होगी, परसों इसके साथ होगी। अक्लमंदी नहीं है बेवफा से दिल लगा करके, समझदारी नहीं है। उसने कहा बस एक मिनट रुकिए साहब, आया मैं। अंदर गए, पुराना लकड़हारे वाला लिबास पहन के आया। कहा चलिए। कहां? कहा आपके साथ बावफा की तलाश में। क्या कहा था ईसा ने अपने हवारियों से? कि तुम अपना खजाना लो, मैं जा रहा हूं अपना खजाना लेने। इंसान ए जवानों, तुम सोने से बढ़ के हो, तुम चांदी से बढ़ के हो, तुम जवाहरात से बढ़ के हो। लेके आए, ले लिया खजाना। का जी, का ये मेरा खजाना है। मैंने ये पूरा किस्सा, मौजू से क्या मतलब है इस किस्से का? का अब रिवायत ये कहती है कि ये जो जनाबे ईसा के साथ का है, जब हजरत ईसा हजरत के जहूर के बाद चरखे चहारुम से तशरीफ लाएंगे, तो अभी आपका बयान था ना कौन कौन सी औरतें इमाम के साथ होंगी ना, तो ये भी तो होगा ना, ईसा के अलावा और कौन कौन आएगा? उसमें ये जवान भी होगा। गौर फरमा रहे हैं? उसमें ये जवान भी होगा जो जनाब ईसा के जहूर के बाद आएगा। तो एक चीज हमको पता चल गई कि इमाम को ऐसे जवानों की जरूरत होगी, इमाम को ऐसे लोगों की जरूरत होगी। चुनांचे जिन बुजुर्गों को इसका अंदाजा है, वो अपने बच्चों को इस बात पे ताकीद करते हैं। मरहूम है सैयद बहरुल उलूम रिदवानुल्लाह अलैह, अपने फर्जंद को वसीयत में फरमाया, अपने लिए दुआ करने से पहले अपने इमाम के लिए दुआ करना, अपने लिए सदका देने से पहले अपने इमाम के लिए सदका देना, दुनिया में कोई मुसीबत हो अपने इमाम से फरियाद करना। और फिर तरीका भी बताया, लेकिन 14वें मिनट में दाखिल हो गई है, लिहाजा बस एक दुआ के साथ, और इस दुआ के साथ कि अल्लाह इस दुआ में हमको खुलूस अता फरमाए। परवरदिगारा जो लोग जहां जिस तरह भी हजरत के लिए कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, खुदा इन सब की कोशिशों को कबूल फरमाए।
और सबकी नीयतों में खलूस इनायत फरमा, शैतानी वसवसों से बचा ले। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो अपने हाथों से ले इंतकाम खून हुसैन, अजल से है यही हसरत इमाम आखिर की।